नेचर दुनिया की सबसे प्यारी चीज है जो हमें सच में खुशी और पीस देती है। ये हमें दुनिया के शोर शराबे से दूर ले जाकर दिल को सुकून का एहसास करवाती है। इस नेचर की शांति के साथ जिंदगी के पल जरूर एंजॉय कीजिए। Too simple living with peace. Too simple living with peace.